रसूल अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह छींक को पसंद करता है लेकिन जम्हाई को पसंद नहीं करता। बस अगर तुम में से किसी को छींक आए और फिर अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर मुसलमान जो उसे सुनता है उसे यरहमुकल्लाह कहना चाहिए। लेकिन जहाँ तक जम्हाई का ताल्लुक है तो ये शैतान की तरफ से है, इसलिए अगर तुम में से किसी को जम्हाई आए तो उसे रोकने की पूरी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जब तुम में से कोई जम्हाई लेता है तो शैतान इस पर हंसता है।